ఈ ప్రాంతంలో ఎక్కువగా మలుపులు ఉన్నవి కాబట్టి మొదలు ఈ పంచాంగానుసారం సంవత్సర ఫలితాన్ని చదువుతాను. శ్రీ గణేశాయ నమః. శ్రీ సరస్వతే నమః. సహజయతి సింధుర్వదనో దేవో యత్పాద పంకజస్మరణం వాసమునిగతం సామ్రాజ్యం నాశయతి విజ్ఞానం. प्रारंभ श्री गजाननाट्य स्मरण के लिए अथवा सूर्य या प्रमाणी की समाज का नाश करो या प्रमाण सूर्यज्ञान का नाश करो तो सिंधुरु नदी उत्कृष्ट होता है. अनेगा ये विधान देते हैं सिंधुरु नदी में गणपति स्मरते अग्नि विज्ञान होता है. सूर्य तरह के अंधकार होते तो आयुर्वेदा गणपति स्मरण वल्ल मैं वे संकटा की व्यसन जरूरी संवत्सर शुभ कल का विज्ञान राकुंडा उड़ाने गणपति स्मरी नमस्कार नत्वा गणपतिं प्रीतां ब्रह्मा विष्णु शिवात्मकान् संवत्सरभवं वक्षये सर्वनामात्मस्थे महाभक्तिनि नमस्कारं चेसि ब्रह्मा विष्णु शिवात्मकमैन ई प्रपंचंलो उन्न ईश्वरुडंदरिकी नमस्कारं चेसि संवत्सर फलानि चेप्तुन्नानु. दीनिकि अंतरं पंचांग कर्ता सर्वकार्यानिकि सिद्धि होने विद्या श्री गणपति ब्रह्मा विष्णु महेश्वर एन्न नमस्कारं संवत्सर प्रसन्नं नूतन संवत्सर शुरू होते त्यादिवशी ध्वजवर्णे उभारावे मंगलस्नान करून ब्राह्मणासह देवाची गुरुची पूजा करावी. स्त्रियामध्ये यांना उत्तरांकाराने भूषित करून उत्साह करावा. ज्योतिषाचा सत्कार करून त्यातून वर्षभर श्रवण करावे म्हणजे हे वर्ष नवप्रद होईल. प्रथम मंगलस्नान करून अमृतापासून उत्पन्न झालेल्या कडुलिंबाच्या कोळ्या पानांची चूर्ण करून थोडे सांगितल्याप्रमाणे भक्षण करावे म्हणजे गणिता नाश होऊन सुख नित्य आयुष्य व लक्ष्मी संपत्ती प्राप्त होतात. मेरे हिंद मीठ गोवा साखर यांच्यासह पुष्पसहित कडुलिंबाची कोळ्या पानांची चूर्ण तुमची किंचित करून रोगशांत होण्याकरता भक्षण करावे. पंचांग सदस्यतीचे ब्राह्मण व ज्योतिषी यांचे पूजन करून याचका यथाशक्ती ज्ञानाधिकांनी सुतोष करून मिष्टांत भजन घालावे. नाना प्रकारची विजय वाद्य व पुण्यप्रशांचा कथा ऐकून दिवस घालावा म्हणजे संपूर्ण व सुखाची जाते. राजाचे पण श्रम केले असता वैभवते प्रधानाचे हस्तवन केले असता कुशलता प्राप्त होते. अग्रधान्याशय के प्रश्रम केले असता लक्ष्मी स्थिर होते. मेघालयचे प्रश्रम केले असता वाणी सुरस होते. साईफुलांचे प्रश्रम केले असता धार्मिक भूमी स्थिर होते. पश्चात अन्यांचे प्रश्रम केले असता दीर्घायुष्य प्राप्त होते. अनेगा शास्त्र परिचयात प्रेमकारण ईरोजु मन देवता कुलदेवता विलिंगन स्मरण तरवात జ్యోతిషుడిని బ్రాహ్మణుని మన ఇంట్లో ఉత్సాహకరమైన మన పిల్లల్ని వీళ్ళందరూ కూడా మంచి భక్తి చేసి నిష్ఠానం జరిగింది. ఈ వివాహంలో మనం ఎంత మంచి పనులు చేస్తామో అవన్నీ కూడా సంవత్సరాల్లో సంవత్సరాలతో పాటు మనం మంచి ఫలితాన్ని ఇస్తాయి. కనుక ఈరోజు మంచి పనులు పుణ్యకార్యాలు దానధర్మాలు చేయండి అంటాడు పంచాంగ ప్రమకర్త. ఈ పంచాంగ ప్రకారం పంచాంగానికి ఎందుకు వినవలసి ఉండగా కొన్ని నవగ్రహాలు ఈ పూర్తి భూమి మీద ఎక్కడెక్కడ తన ప్రభావాన్ని చూపుతూ తన కార్యాన్ని చేస్తున్నాయో ఆ జ్ఞానాన్ని కలిగిన జ్యోతిష్కుడు తన జ్యోతిష జ్ఞానంతో చెప్తాడు కదా ఈ నవగ్రహాలు భూమి మీద ఏ విధంగా ప్రభావం చూపుతున్నాయి, ఏ క్షేత్రాల్లో తన ప్రభావాన్ని చూపుతున్నాయి. నవగ్రహాల్లో మనకేదంటే రాజులు మారుతారో మంత్రులు మారుతారో ఆ విధంగా నవగ్రహాలు కూడా ఒక్కొక్కప్పుడు తమ తమ ఇంద్రుడిని రాజుగా ఎంచుకున్నవాడు కాబట్టి దేవత రాజుగా కాబట్టి నవగ్రహాలు భూమిని చూపించే ప్రభావాన్ని బట్టి వాళ్ళ వాళ్లకు వాళ్ళ వాళ్ళ రాజ్యాధిపత్యాన్ని ఇస్తాడు అని అన్నాము. అంటే ఎవరి ప్రభావం ఎక్కువగా ఉంటుంది భూమి మీద ఇది చూపించడానికి చేసే గ్రహక్రియని జ్యోతిష్కుడు తన విధానంలో చెప్తారు. ఈసారి భూమి మీద ఎవరు రాజు, ఏ గ్రహం రాజుగా ప్రవహిస్తుంది, ఏ గ్రహం మంత్రిగా ప్రవహిస్తుంది, ఏ గ్రహం ధాన్యాన్ని వేరుడుగా ఘన ఘనాధిపతిగా క్షేత్రాధిపతిగా వర్షాధిపతిగా మనం వర్షం చూస్తే పెట్టగలుగుతాం. ఇవన్నీ ప్రభావాలు కూడా పెద్దలను కనుక మనుషుల మీద చూపిస్తాయి, పశువుల మీద చూపిస్తాయి, ప్రాణంతో ఉన్న వాటి అన్నిటిని చూపిస్తాయి. కాబట్టి నవగ్రహ ప్రభావం మన దేశం మీద ఏ విధంగా ఉంది అని చెప్తూ ఆ ప్రభావం మనుషుల మీద కూడా ఏ విధంగా ప్రభావం చూపుతుంది అని చెప్తూ ముందరి నుంచి ఈయన పంచాంగ స్థానం ఉన్నాను. ఈ ఆదిలో కనుక మనం కనీసం కూడా తెలుసుకుంటే రేపు అక్కడ పోతే ఎంత తగ్గుతుందో, రేపు అక్కడ పోతే ఇంకా ముళ్ళు ఉన్నాయని మీరు దారిలో తెలిస్తే ఆ ముళ్ళు దారిలో ఒక్కొక్క దారితో దారితో పోతాం. బాగా
వరదొచ్చింది ఇక్కడ బాగలేదు అని చెప్తే ఇంకో మార్గాన్ని ఏ విధంగా అవలంబిస్తాము. ఆ విధంగా గ్రహాలు బాగుపడుతున్నాయా లేదా అని తెలుసుకుని పిలిస్తే మనకు అనుకూలంగా ఉండే మార్గం ఎంచుకుని నడిచే ఒక క్రియ, ఒక మార్గదర్శన క్రియ ఈ పరిచయం ద్వారా జ్యోతిష్కులు చెప్తూ ఉంటారు. జ్యోతిష్ కహతే హే కి ఆప్ కిస్ ప్రకార కరే క్యా బన్నా చాహియే ఆప్కో, క్యోంకి హమే అగర్ కోయి బతాతా హే కి ఇస్ రాస్తే పర్ జా రహా హూం యహాన్ వహాన్ షేర్ హే ఔర్ జిస్నే కహ దియా ఉస్ రాస్తే మే జా రహా హూం తో కాటతే హే तथा क्या जमीन है तो हम अपना रास्ता बदल देते हैं. इसी प्रकार ग्रह भी अपने अपने शास्त्रों के अनुसार इस पृथ्वी पर प्रभाव बताते हैं. एक ग्रह राजा होता है तो दूसरा ग्रह मंत्री होता है, तीसरा ग्रह मेघालय के लिए वर्षा करने वाला उसको राज्य किया जाता है, कोई धान्यापति होता है तो कोई धनपति होता है. तो इनके राज्य में वो ग्रह अपने ऊपर किस प्रकार का प्रभाव बताते हैं, उस प्रभाव के अनुसार हमें किस तरह चलना चाहिए, क्या करना चाहिए. यह पंचांग संवत्सरता पंचांग वाला ज्योतिष जो बताता है कि ताकि तुम्हारे आगे आगे की जो मार्गदर्शन कर सके कि तुम किस प्रकार की ना इस वर्ष में क्या क्या कार्य करना है, क्या नहीं करना है, जिससे आपको शुभ फल प्राप्त होगा. हर एक अभी को जाति की बहुत विशेषता होती है कि मुझे आगे युग में कैसा चलना है, मैं आगे युग में कौन सा उसने बोलिए मैंने ये व्यापार किया मुझे नुकसान हुआ, अब मुझे क्या करने से सुख प्राप्त होगा, ये हर एक जानना चाहता है. एक कदम से मुझे कष्ट हुआ दुख हुआ आगे इससे क्या करने से ठीक होगा ये हम जानना चाहते हैं. इसी प्रकार हर वर्ष हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं यह ज्योतिष बताता है. हम उसी जन्मोद्योग में हर वर्ष में हम किस तरह जीना चाहिए, आगे के जीवन में हमारे व्यापार हमारा धंधा किस प्रकार होता है, यह हम परीक्षा के द्वारा इस वर्ष पर के ज्ञान प्राप्त करते हैं. चैत्र पुण्यमय वसंत समय नव्यम परम वाचिक नित्यम सुनियाद अधोगदन चायुर्यशर वेधा विष्णुहरो रवींद्र महिला सौम्यो गुरोद्भागो मंदो शतवर्ण कुर्वंत सर्वे ग्रह. प्रतिवर्षा प्रतिवर्षी वसंत पुण्यकारकक्षा एक महीने अत्यधिक वर्ष पर भ्रमण के लिए असता पातकांचा ओघांचा नाश होऊन आयुष्य यश लक्ष्मी यांची वृद्धी होते. ब्रह्मा विष्णुमय रवी चंद्र मंगल बुध पुरुष कृष्णी राहू व केतू सर्व शत्रूंचा नाश करून वर्षपतीच्या दिवशी जे भक्तीपूर्वक समर्थपणे श्रवण करतात ते रुद्र लोक दुःख दरिद्र रहित होऊन आनंदाने व निर्णयाने युक्त होतात. सूर्य तुमची आरोग्याची वाढतं वक्षत्र यशाची मंगळ ऐश्वर्याची गुरुबुद्धीची गुरु हा गौरवाची व शुक्र कोमलवाणीची म्हणतो शनि आनंद होतो. शनि मंगळ ऐश्वर्या शनिवर बाहुबल देव आणि केतू तुमच्या कुलाची उन्नती करतो. तिथीच्या श्रवणाने वैभव स्थिर होते, वाराच्या श्रवणाने दीर्घायुष्य प्राप्त होते, नक्षत्र श्रवणाने केलेल्या पवनांचा नाश होतो, योगाच्या श्रवणाने योग नाश होतो, कर्णाच्या श्रवणाने सर्व इच्छा पूर्ण होतात, ज्योतिषात नित्य पंचांकामध्ये याचा सिद्धी प्राप्त होतात. हम हमारे जीवन में देखते हैं कि पंचांग क्यों करना चाहिए. पंचांग मतलब कहता है कि अगर तुम आज का ग्रह क्या है और आज का ग्रह तुम्हें अनुकूल है या प्रतिकूल है इसका ज्ञान हमें करते हैं. हम देखते हैं कि पहले विक्रमादित्य जैसे राजा ब्राह्मण जैसे ज्योतिषियों को अपने पास रखते थे. कितने भी बड़े बड़े राजा पहले ज्योतिषियों से ये जानकर मालूम कर लेते थे कि क्या क्या करने से हमें आगे हमारे जीवन में आज विघ्न आएगा, हमारा दिन आज अच्छा है या नहीं है, ये इस मुहूर्त पर इस मुहूर्त ज्ञान को प्राप्त करते थे. यह हमारे जीवन में हमारे हिंदू संस्कृति के लिए तो बहुत व्यस्तता के साथ कहा गया है. इस चैत्र में चैत्र महीना हमारे लिए वसंत ऋतु कहा जाता है और सारे पतझड़ होने के बाद अच्छे नए नए कोंके वाले वृक्ष अपने अपने फल फूल और सभी को देने से वसंत ऋतु का आरंभ होता है. कहते हैं कि अगर हम पंचांग श्रवण वर्ष फल के दिन आज पहले दिन वर्ष का कोई फल आरोप करते हैं या इसका ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उस ज्ञान प्राप्त करने वाले पंचांग श्रवण करने वाले कर्ता को हर एक प्रकार का आनंद प्राप्त होता है, उसके जीवन में दुख नहीं होता. इसलिए आज के दिन ब्राह्मण या ज्योतिषकर्ता या अपने गुरु से पंचांग श्रवण निश्चित रूप से सुनना चाहिए, जिससे अपने पापों का नाश होकर हम आनंददायक जीवन बिताते हैं ऐसा पंचांग कर्ता कहता है. हम ब्रह्मा विष्णु महेश रविचंद्र मंगल गुरु दुष्ट कृष्णी रहते हैं इस सभी से प्रार्थना करते हैं कि हमारे सर्व शत्रुओं का नाश करो और हमें आनंददायक दिन तथा आनंददायक जीवन प्रदान करो. ईश्वर हम अगर इस दिन
भक्तिपूर्वक समर्थन पर अपने गुरु से श्रवण करते हैं तो रोग दुख दायित्व रहित जीवन प्राप्त करते हैं और आनंद धनधान्य के साथ जीवन व्यतीत करते हैं, ऐसा कहा जाए। हम प्रार्थना करते हैं कि सूर्य क्या काम है, सूर्य हमारे को आरोग्य प्रदान करते हैं। जो आज सूर्य भगवान को प्रण करते हैं उनके उनका आरोग्य ठीक रहता है। जो चंद्र भगवान की प्रार्थना करता है ग्रहों के अनुसार वो यश को प्राप्त करता है, यश की रुचि को प्राप्त करता है। और मंगल ग्रह का जो आज स्मरण करता है वो ऐश्वर्य को प्राप्त करता है। बुध ग्रह को ध्यान करने वाला बुद्धि को, गुरु के ज्ञान करने वाला बृहस्पति ज्ञान करने वाला गौरव प्राप्त करता है। और शुक्र को स्मरण करने वाला कोमल वाणी यानी अच्छी वाणी संगीत वाक् शुक्ति प्राप्त करता है। शनि आनंद को प्रदान करते हैं तो राहु मंगल को प्रदान करते हैं और केतु हमारी कुल की वृद्धि करते हुए सर हमें संतान प्राप्ति के हमारे कुल की वृद्धि करने के कार्य करता है। केतु ग्रह तिथि आज हम पंचांग किसे कहते हैं, तिथि नक्षत्र योग करण इन पांचों को पंचांग कहा गया है। शास्त्र पंचांग कहता है कि रोज जो तिथि आज क्या तिथि है इसका ध्यान रखने वाला वैभव को प्राप्त होता है। पंचांग करता कहता है वारों का स्वागत से आज क्या वार है उससे दीर्घर्ष प्राप्त होता है। नक्षत्र आज कौन सा है इसका ध्यान रखने वाला पापों का नाश करता है। योग के बारे में जानने वाला उसको सिद्धि प्राप्त होती है और इसके कारण को प्राप्त करने वाला योग इसमें युद्ध कारण सारे सारे इच्छा पूर्ण होते हैं। इसी प्रकार रोज नित्य पंचांग में तिथि योग करण नक्षत्र का ध्यान रखने वाला ज्योतिष अपने पंचांग श्रम करने से सारे सिद्धियों को प्राप्त करता है। अभी हम पंचांग का अपने कितने साल गुजर गए और कितने साल इसका ज्ञान प्राप्त करें। सत्य स्त्री सूर्य सिद्धांत मत समस्त जगत उत्पत्ति स्थिति है कारण श्री महाविष्णु नाभिकुंडोद्भवस्य वर्तमान ब्रह्मण परमाणु प्राप्त उत्तर पंचाशदाब्दे प्रथम मासे प्रथम पक्षे प्रथम दिवसे त्रयोदशी घटिकाया द्विचत्वारिंशत् फलानि अक्षरत्रयम् श्री सूर्य सिद्धांत मताने जगाच्या उत्पत्ती संरक्षण व लय यांना घनीभूत कारणीभूत असतात। महाविष्णूच्या नाभिकुंडापासून उत्पन्न झालेल्या ब्रह्मदेवाचे अविष्ट 100 वर्षे आहेत। त्यापैकी 50 वर्षे होऊन गेली। सांप्रत 51 वर्षाच्या पहिल्या महिन्याच्या पहिल्या पक्षाच्या पहिल्या दिवसाचा घटिका 13:44 आणि 3 अक्षरे होऊन गेले। 4:1000 वेळा होऊन गेली म्हणजे ब्रह्मदेवाचा एक दिवस होतो। एवढ्याच लांबीची त्याची एक रात्र असते। ब्रह्मदेवाच्या एका दिवसात स्वधामन होता। त्याचे नाव स्वयंभू स्वार सर्वेश उत्तम तामसा रैन चाक्षुष वर्गस्वत सावरणी दलितावरणी ब्रह्मसावरणी धर्मसावरणी रुद्रसावरणी देवसावरणी इंद्रसावरणी त्या एक एक म्हणून एकत्र महावीर होता। एका महावीर दिवशी 44 वर्षे निर्धार आहे। याप्रमाणे चाक्षुषपर्यंत होऊन गेले चालू असलेले वैवस्वत मनंतर सातवी आहे। वैवस्वत नंतर आमनंतर 47 महावीर होऊन 48 महावीर चालू आहे। कोटीवाजी 25,28,000 वेकाईवाजी 12,96,000 द्वापरीवाजी 8,34,000 सांप्रत चालू असेल या परिवाजी 4,32,000 ये सब कालगणना के अनुसार कहते हैं कि हमारा सूर्य सिद्धांत के अनुसार हमारे महाविष्णु के नाभिकुंड से उत्पन्न ब्रह्मदेव उनके जीवन उनका जीवन अगर हम उनकी आयु हम 100 वर्ष कहते हैं तो उनके उस 100 वर्षों का किस प्रकार का ज्ञान काल ज्ञान होता है। तो ब्रह्मा के उस 100 वर्षों में से 50 साल चले गए हैं। अभी 51वां उनका वर्ष चल रहा है। उनका उनकी आयु 51 ईयर्स चल रहा है और उनके उस इसमें से उनके पहले 51 ईयर के पहले महीने के पहले पक्ष शुक्ल पक्ष के दिन में 13 घटिका और 42 पर होते हुए 3 अक्षर चले गए हैं। ये लॉ है, इनका एक कालगणना है।